हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? हेलो आई एम वेटिंग फॉर द व्यूअर्स, एम आई ऑडिबल? फाइन, थैंक यू सर. सो लेट्स स्टार्ट. थैंक यू डॉक्टर अभिषेक पांडे. थैंक यू मिस इज़मत ज़रीन. सो लेट्स स्टार्ट दिस वेबिनार. गुड इवनिंग टू एवरी वन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉन्ट टू टेल समथिंग अबाउट माई सेल्फ. आई एम विजय लक्ष्मी झा, एडवोकेट एंड प्रैक्टिसिंग इन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया एंड हाई कोर्ट टू. आई एम अ प्रैक्टिसिंग लॉयर एंड I am the first one who challenges Article 370 before the Honorable Court, and it's still pending before the Honorable Court. And after that, so many councils filed this petition before the Honorable Court, but I am the first. I have filed it through my senior. And apart from the practicing, I'm interested in social work and all to aware people about laws and all. So that's why I'm here to talk about something about laws which everyone have to know. There are some basic laws, but still many of the people don't know about that basic laws, and that's why they suffer a lot. So today I am going to discuss about some human rights, fundamental rights, laws, and there is some misconception that people thinks about the law, but actually that is not. So we'll discuss. So let's start. First of all, I'll discuss about human rights. Human rights enshrined in Universal Declaration of Human Rights. Universal Declaration of Human Rights came into force in 1976, and there are lots of rights mentioned in human rights, and it's a basic. It's a mandatory to live a dignified and decency life. So it applies to all the nations and all the peoples, irrespective of their caste, religion, sex, color, everything. And if we talk about the fundamental rights, you know, there's some similarities and there's some dissimilarities too. So first we talk about the similarities between the fundamental rights and the rights mentioned in the Universal Declaration of Human Rights, that is UDHR, which came into force in 1976. Like right to life, right to liberty, right to freedom, right to equality, these are the rights which are common in both in UDHR and in fundamental rights. They both supports individuals to survive their life very decently. So, and if we talk about the dissimilarities between the fundamental rights and the UDHR rights, so there is a dissimilarities like in UDHR there is a right to have property, but in our constitution, that the Constitution of India, there is not a fundamental. It's a right. It's a right in constitution, but it's not a fundamental right, that to right to have property. So now there is a difference between UDHR and fundamental rights, that if someone violates our rights,
which is mentioned in UDHR, that is Universal Declaration of Human Rights, which we can approach to any international organization. Yeah, sure, sir. I'll share my view on domestic violence with women increasing day by day. We'll talk about it. So, first of all, we are discussing about this rights, and then we'll answer you. So, if someone violates our rights, that is mentioned in Universal Declaration of Human Rights, we can approach to international organization. But in other way, if someone violates our fundamental rights, we have to approach to our concerned said nation's apex court. So, and the second thing is that its rights that is mentioned in UDHR, it applies to all the nations and all the people, irrespective of any discrimination, like I have told you, like race, caste, religion, etc. But the fundamental rights applies only for a particular jurisdiction. That, for example, if I am telling you, we have Constitution of India, and the fundamental rights which is mentioned in the Constitution of India, that applies only in that within the territory of India. We cannot say if we go somewhere else in a foreign country, and then we cannot say that I have this fundamental right and I have this fundamental, so I can do this thing in this thing in your country, because that fundamental rights prevails only in that particular jurisdiction. Those fundamental rights which we have given in Constitution of India, that applies only to India, not to other country. So that is the main difference. Second thing is that rights which is mentioned in UDHR is more general. It's a kind of necessary to survive. And the fundamental rights which is given in Constitution, it's more specific. And the thing is, and another thing is that it's the fundamental rights is on the basis of legality and not on morality basis properly 100%, but the rights mentioned in UDHR is totally based on the morality. There is no relation between a legality and all, because when UDHR drafted list of rights, they thought only about the means how a people can survive dignified, how the people can how people can survive very decency without any without any discrimination. But there is some limitations in our fundamental rights too, and there is some amendment also. So it's a very, if we'll go in that scenario, then we have to go very deep. So there is only 1 hour for us, so that's why I can't go deep. So if we talk about something, if we talk about some laws, then I want to share something with some basic laws with you. Some basic laws, first of all, I want to discuss about FIR, that is First Information Report. First of all, I want to clarify one thing, that there is a vast difference between a FIR and NCR, that is a non-cognizable report and a first information report. But most of the people think that both are the same, but that is not true. FIR is a different thing, NCR is a different thing. Both are entirely different. So difference is that first information report is inquired by the court, inquired by the police person. But if we talk about the NCR, it's a non-cognizable report, so it is not inquired by court. The police may take action on it and the police may not take action on it. It totally depends on police, because it's a non-cognizable, it's not a that kind of offense
which requires investigation all. First, for example, if you say that NCR, in case of lost and found things, we can lodge NCR, not FIR, because lost and found is not an offense. So thank you Mr. Deepak Bhadwaj. So that is NCR, not FIR. Police, it doesn't require any investigation. If we found something, if we lost something, it doesn't require any investigation. एक्चुअली मुझे बोला गया था थोड़ा सा बाय लैंग्वेज में बात करने के लिए, मैं इंग्लिश में बोल रही थी. नाउ आई थिंक आई हैव टू डिस्कस समथिंग अबाउट हिंदी टू. सो और FIR में अगर हम बात करें तो FIR में इन्वेस्टिगेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है. FIR में इन्वेस्टिगेशन, जब हम कुछ कोई भी ऑफेंस लॉज करते हैं तो इन्वेस्टिगेशन उसमें होगा, उसके बाद वो कोर्ट में जाएगा एंड देन विल प्रोसीड. उसमें फिर जो भी एक्यूज होगा, गिल्टी फाउंड होगा, ट्रायल प्रोसीडिंग होगा, देन इफ़ ही फाइंड गिल्टी देन ही गेट सेंटेंस एंड ऑल. सो एक तो ये डिफरेंस हुआ कि FIR NCR में, कि NCR कोर्ट में नहीं जाता है, FIR कोर्ट में जाएगा. दैट इज़ द मेन डिफरेंस. दूसरा, कुछ लोग जब ऑनलाइन केस फाइल करते हैं तो वो हमेशा NCR होता है, वो FIR नहीं होता है. आपको मैं एग्जांपल देती हूँ. बहुत सारे लोगों को इन इंडिया, देयर आर मोस्ट ऑफ द पीपल हु थिंक दैट आई कैन लॉज FIR ऑनलाइन, बट दैट्स नॉट ट्रू. FIR ऑनलाइन लॉज नहीं होता है, ऑनलाइन NCR लॉज होता है. कुछ कंडीशंस हैं. मोटर व्हीकल्स एक्ट, मोटर व्हीकल्स ऑफेंसेस, अगर मोटर व्हीकल अगर आपका चोरी हो गया है, उस केस में ऑनलाइन FIR हो सकता है. EFIR जिसको बोलते हैं, उस सिचुएशन में ही सिर्फ ऑनलाइन FIR होगा, या फिर कोई चीज़ लॉस्ट एंड फाउंड में ऑनलाइन FIR हो सकता है. बट वैसे कोई भी ऑफेंस, एक्सक्यूज मी, बट वैसे अपार्ट फ्रॉम दीज ऑफेंसेस, अगर कोई भी ऑफेंस होता है तो वो ऑनलाइन FIR नहीं उसमें रजिस्टर्ड हो सकता है. हाँ, वुमेंस के पास थोड़े उनके पास थोड़े ज़्यादा प्रेफरेंशियल पावर्स हैं, विल डिस्कस लेटर ऑन. उनके पास कुछ राइट्स हैं जिसमें वो कर सकती हैं, वो मैं भी आपको आगे बताऊंगी उस बारे में. बट अभी मैं आपको इस बारे में बताती हूँ कि ऑनलाइन FIR कभी नहीं होता है. अगर किन्हीं को लगता है कि हम ऑनलाइन FIR करा देंगे, ऑनलाइन FIR नहीं होता, दैट इज़ NCR, इट्स अ नॉन कॉग्निजिबल रिपोर्ट, जिसका कोई वैल्यू नहीं होता है, कुछ भी नहीं उसका. वो कभी कोर्ट में नहीं जाएगा, उसका कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होगा. आपने एक करवा दिया है, एक फॉर्मेलिटी हो गया है, दैट्स ऑल, नथिंग एल्स. सो हमेशा कोशिश कीजिए, आप जाइए पुलिस स्टेशन, या तो रिटन कंप्लेंट दीजिए, और या फिर उनको बोलिए, आप वर्बली बोलिए और वो लिखेंगे, और उसके बाद उसको, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल वो हमेशा कंप्लेन रहेगा, एक बार में ही वो FIR नहीं होगा. उसके बाद आप पुलिस वाले पर्सन्स को थोड़ा इन्फोर्स कीजिए, उनको बोलिए वो इन्वेस्टिगेशन करें, और उसके बाद दैट कंप्लेंट कन्वर्टेड इनटू FIR, उस कंप्लेंट को FIR में कन्वर्ट करवाइए. दैट इज द प्रोसीजर. ऑनलाइन कभी FIR नहीं हो सकता. खुद सोचना है, खुद सोचिए आप लोग, अगर ऑनलाइन FIR हो जाता तो किसी का कुछ भी, अगर किसी का एक पेन भी चोरी हो जाता तो वो ऑनलाइन FIR कर देते, तो पेंडेंसी ऑफ केसेस कितना हो जाता. ऑलरेडी हमारे इंडिया में कितना पेंडेंसी ऑफ केसेस है, और अगर ऐसे ऑनलाइन FIR होते रहे तो लोग तो पता नहीं किस किस चीज़ का FIR करा देंगे. कोई बोलेगा मेरा एक पेन खो गया है, कोई मेरे बोलेगा कि मेरा एक बैग खो गया है, मीन्स कुछ भी. तो इन्हीं सब वजह से ऑनलाइन FIR का प्रावधान नहीं है, सिर्फ मोटर व्हीकल्स में है. आप ऑनलाइन FIR कर सकते हैं, वो EFIR कहलाता है, और बाकी लॉस्ट एंड फाउंड में ऑनलाइन होता है, वो NCR कहलाता है, नॉन कॉग्निजिबल रिपोर्ट. लॉस्ट एंड फाउंड का कोई FIR नहीं होता है. और कई बार ऐसा मैंने देखा है, मेरे साथ खुद पर्सनल एक्सपीरियंस में अपना बोल रही हूँ, कि कई बार जब चोरी होता है सामान तो पुलिस वाले अपना पल्ला झाड़ने के लिए वो बोल देते हैं कि आप ऑनलाइन कर दीजिए. दैट इज़ नॉट ट्रू. वो ऑनलाइन में क्या करते हैं, वो ऑनलाइन में FIR की जगह NCR कर देते हैं. वो ऑनलाइन की जगह NCR कर देते हैं. मेरा साथ खुद ऐसा हुआ था 3-4 years ago, when someone
theft my tablet. It was a Samsung tablet and I went to the police station. मैं पुलिस स्टेशन गई एंड मैंने बोला कि आप कंप्लेन लिखिए. तो ही सेड मैडम ऑनलाइन कर दीजिए, ऑनलाइन हो जाएगा. आई सेड ओके. दैट टाइम आई वॉज नॉट अ लॉयर. आई सेड ओके फाइन, आप कर दीजिए ऑनलाइन. ऑनलाइन कर दिया एंड व्हेन आई रिसीव दैट कॉपी आई सॉ दैट्स NCR. मैंने कहा कि NCR व्हाट इज दिस एंड व्हाट वाज रिटन इन दैट डॉक्यूमेंट दैट द योर टैबलेट वाज मिसप्लेस्ड. आई टोल्ड हिम दैट सर मैंने आपको बोला था कि चोरी हुआ है, वो खोया नहीं है. नहीं नहीं मैडम, आपने बोला था कि वो तो आपने आपने जब बैग देखा तो आपको नहीं मिला तो हमने ऑनलाइन कर दिया. मैंने कहा ये कि आपको मैंने जब बोला कि चोरी हुआ है और आप अपनी मर्जी से, बिकॉज आपको अपना इन्वेस्टिगेशन, आपको अपनी फाइल नहीं भरनी है, आपने अपना इन्वेस्टिगेशन के लिए मेरा चोरी वाला सामान को आपने उसको खोने वाला सामान साबित कर दिया. तो पुलिस ऐसा बहुत करते हैं. तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा अवेयर रहिएगा FIR के मामले में कि हमेशा जब भी कुछ खोता है तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं, बट जब भी अगर आपसे कुछ चोरी हुआ है, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन अ लॉस्ट एंड अ थेफ्ट. ये हमेशा याद रखिएगा, अगर कुछ चोरी हुआ है तो हमेशा पुलिस स्टेशन जाके उसका ऑनलाइन कंप्लेंट कभी मत कीजिएगा. पुलिस स्टेशन जाके उसका FIR लॉन्च करवाइएगा, तभी होगा. अदरवाइज़ वो ऑनलाइन काट देते हैं जिससे आपका इन्वेस्टिगेशन नहीं होगा, आपको आपका सामान कभी नहीं मिल सकता क्योंकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन नहीं करेगी. NCR के लिए पुलिस पर्सन इज़ नॉट लायबल टू इंक्वायर ऑन इट, ये बात याद रखिएगा. लेकिन बट FIR के लिए इट्स अ ड्यूटी, इट्स पुलिस पर्सन ड्यूटी टू इंक्वायर अबाउट इट. सो ये चीज़ थोड़ा सा आप लोग फोकस रखिएगा. सेकेंड थिंग इज़ दैट कि अभी भी बहुत सारे लोग हैं जिनको FIR का बेसिक चीज़ें नहीं पता हैं. FIR में क्या होता है, जब FIR कोई भी करवाते हैं तो इट्स अ प्रोविज़न इन CRPC, विक्टिम को फ्री ऑफ कॉस्ट FIR की कॉपी प्रोवाइड की जाती है. ये उसका लीगल राइट है, इट्स अ विक्टिम्स लीगल राइट कि उसको फ्री ऑफ कॉस्ट कॉपी मिलना चाहिए. इन केस विक्टिम इज नॉट अवेलेबल एट द टाइम ऑफ लॉजिंग FIR, बिकॉज मैंने आपको बोला कि पहले कंप्लेंट होता है उसके बाद उसको FIR में कन्वर्ट करते हैं. तो इन केस जब FIR में कन्वर्ट हो रहा है और विक्टिम उस वक्त नहीं है वहाँ पर, तो इट्स अ ड्यूटी ऑफ अ पुलिस पर्सन टू सेंड दैट FIR बाय स्पीड पोस्ट, बाय अ पोस्ट. मतलब पुलिस पर्सन को वो पोस्ट के थ्रू विक्टिम तक पहुँचाना है. इट्स देयर ड्यूटी, इट्स मेंशन इन CRPC. अगर आप लोग मुझे बोलेंगे आपको क्लॉज सेक्शन सब चीज़ बता दूंगी, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा. एक तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलना चाहिए, दूसरा उनको मिलना ही चाहिए. अगर कोई पुलिस पर्सन बोलता है कि नहीं हम अभी आपको FIR नहीं देंगे, जो कि बहुत जगह होता है, मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं, इवन दिल्ली में कि मैं आपको बात बता रही हूँ, गाँव वगैरह की बात तो खैर अलग ही है, वहाँ तो वैसे ही लिटरेसी इलिटरेसी बहुत ज़्यादा है. बट दिल्ली जैसे शहर में जो कि कैपिटल है, उसमें भी पुलिस पर्सन उनको FIR नहीं देते हैं. उनको बोलते हैं कि नहीं FIR नहीं मिलेगा आपको, बाद में आइएगा, बाद में आइएगा. दिस इज नॉट ट्रू, दिस इज नॉट करेक्ट, इट्स अ वॉयलेशन ऑफ विक्टिम्स लीगल राइट. तो ऐसा हमेशा आप लोगों को अगर पता होगा अपना बेसिक राइट, तो आप लोग लड़ लीजिएगा पुलिस पर्सन से कि नहीं, आई वॉन्ट माई FIR बिकॉज इट्स माई लीगल राइट, प्लीज़ गेट मी बैक, मुझे दीजिए मेरा, क्योंकि और फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा भी नहीं लगा. अगर कोई पैसा पुलिस पर्सन आपसे डिमांड करता है, इट्स अ इल्लीगल डिमांड, तो आप उस चीज़ के लिए भी आवाज़ उठा सकते हैं. लेकिन आपको पहले ये सब चीज़ें बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए. तो इसीलिए मैं ये सब चीज़ें आपसे शेयर कर रही हूँ, इसीलिए मैं आपसे ये सब चीज़ें शेयर कर रही हूँ, सो दैट कि आपको अपना लीगल राइट बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, कल को पुलिस पर्सन आपके साथ कोई भी जाति ना करे. तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखिएगा. आप जब FIR करवाइएगा तो उसका कॉपी लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलना चाहिए, ठीक है. और एक चीज़ और ध्यान से, जब भी आप FIR लेते हैं तो उसमें ज़रूर उसी वक्त वहाँ पर ज़रूर पढ़ लीजिएगा कि जो जो चीज़ें आपने कंप्लेंट में लिखी हैं वो सब चीज़ें उसमें मैंशनड हैं कि नहीं हैं. बिकॉज कई बार होता है ऐसा कि जो जो चीज़ें आप कंप्लेंट में बोलते हैं वो चीज़ें FIR में नहीं लिखी होती है. अगर पुलिस पर्सन अदर पार्टी से इन्फ्लुएंस होते हैं तो वो चीज़ें वो उसमें नहीं लिखते हैं, वो कई चीज़ें जो हैं वो FIR से अपने आप अपनी मर्जी से अपने मन से निकाल लेते हैं, जो कि इल्लीगल है.
तो वो चीज़ आप देखिएगा कि वो चीज़ नहीं होना चाहिए, आपका राइट है, आपने जो भी चीज़ें कंप्लेंट में बोली हैं वो सब FIR में होना चाहिए, चीज़ें कितनी सही हैं कितनी गलत हैं, दैट इज़ अ मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन। ये पुलिस का एक काम है कि वो इन्वेस्टिगेशन करे, ट्रायल चले, आगे जो भी होगा वो एक अलग बात है, इट्स अ प्रोसीजर। बट आपका सारा सब आपका जो भी एलिगेशंस है वो सब मेंशन होना चाहिए इन FIR। यू हैव टू कीप दिस इन योर माइंड, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ इफ यू टॉक अबाउट जीरो FIR, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन जीरो FIR एंड FIR। FIR इज बट द प्रोसीजर ऑफ लॉजिंग जीरो FIR एंड FIR इज द सेम, इज द एंटायरली सेम, देयर इज नो डिफरेंस एट ऑल। आपका दोनों का प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, आपका जीरो FIR का भी FIR का भी। जीरो FIR क्या होता है कि अगर कोई हीनियस क्राइम हुआ है, वो छोटे मोटे क्राइम में नहीं होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, सिर्फ हीनियस क्राइम में होता है, सेक्सुअल हरासमेंट की केसेस में होता है। अगर कोई, ये 2013 में वर्मा कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद हुआ था। सो इट्स जीरो FIR में हीनियस क्राइम अगर कोई कहीं होता है और जो भी नियर बाय ज्यूरिडिक्शन, जो भी नियर बाय पुलिस स्टेशन होता है, चाहे वो उस ज्यूरिडिक्शन का ऑफेंस हो या नहीं हो, एनीवन, एनी विटनेस, एनी सफरर, कोई भी उस पुलिस स्टेशन में जाके FIR लॉन्च करा सकते हैं। वो उस FIR का सीरियल नंबर होता है ज़ीरो, दैट इज़ कॉल्ड ज़ीरो FIR। वो जीरो FIR इसलिए होता है बिकॉज जो एविडेंसेस हैं, जो सबूत, दैट दे ट्रांसफर दिस जीरो FIR टू द कंसर्न पुलिस स्टेशन। जीरो FIR को वो कंसर्न पुलिस स्टेशन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। उसके बाद जो मेन होता है वो वहीं से आगे जो भी प्रोसीजर है, जो भी इन्वेस्टिगेशन है, वो सब कंसर्न पुलिस स्टेशन से होता है। इसका रिनाउंड एग्जांपल आप सबको पता होगा, आश्रम बापू वाला, जो कि एक्चुअली ऑफेंस जो अकर्ड था वो था जोधपुर राजस्थान का, बट द FIR हैज़ बिन लॉज इन कमला मार्केट पुलिस स्टेशन। जीरो FIR हैज़ बिन लॉज इन कमला मार्केट। सो इनिशियली इन्वेस्टिगेशन कमला मार्केट पुलिस स्टेशन पर पुलिस पर्सन ऑफिसर्स ने किया, एंड आफ्टर दैट दे ट्रांसफर इट टू द कंसर्न पुलिस स्टेशन, दैट इज जोधपुर पुलिस स्टेशन जो भी है। तो ये चीज़ें हैं, तो आप बेसिक ध्यान रखिएगा, जीरो FIR अगर कोई भी हीनियस क्राइम होता है और आपने देखा है या आपके साथ हुआ है, तो आप नियर बाय कहीं पर भी पुलिस स्टेशन, जो भी आपका सबसे नियर बाय पुलिस स्टेशन होगा, आप वहाँ पर जाके FIR लॉन्च करवा सकते हैं। और पुलिस पर्सन कैन नॉट डिनाई टू लॉन्च योर FIR, पुलिस पर्सन को आपका FIR लॉन्च करना ही पड़ेगा, वो डिनाई नहीं कर सकता है। अगर वो डिनाई करता है तो आपको इसकी शिकायत SP या फिर दिल्ली में DCP ACP को करना है उसी वक्त। एक चीज़ मैं आपको थोड़ा और बताना चाहूँगी कि कई बार क्या होता है कि हम कुछ कंप्लेंट देते हैं और पुलिस कंप्लेंट नहीं लेती है, बोलती है कि नहीं हम नहीं लेंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि पुलिस नहीं लेती है कंप्लेंट, बोलती है हम नहीं रजिस्टर करेंगे, तुम्हारा कंप्लेंट ही नहीं लेंगे, FIR तो बहुत दूर है, हम तुम्हारा कंप्लेंट ही नहीं लेंगे, ठीक है। या कंप्लेंट अगर ले भी लेती है तो उसको FIR में कन्वर्ट नहीं करती है, जेन्युइन ऑफेंस होने के बाद भी उसको FIR में कन्वर्ट नहीं करती है। तो इसका एक प्रोसीजर मैं आपको बता देती हूँ। अगर कभी ऐसे सर्कमस्टांसेस हो जिसमें पुलिस या तो आपका कंप्लेंट नहीं ले रही हो, या कंप्लेंट लेने के बाद आपका FIR नहीं लॉन्च कर रही हो, तो उस सिचुएशन में आपको सबसे पहले उसकी शिकायत, जो भी पुलिस पर्सन आपको मना कर रहा है कि कंप्लेंट लेने से, ठीक है, या जो आपका FIR लॉन्च नहीं कर रहा है, जो भी उस कंप्लेंट का IO है, उसकी शिकायत, उस आपको उस कंप्लेंट की कॉपी के साथ उस पर्सन की शिकायत आपको SP अदर स्टेट में और जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं उसमें DCP को आपको करना है। अगर उसके बाद भी आपका FIR लॉन्च नहीं होता है, तो जब भी आप लेटर देते हैं DCP को और ACP को, उसके दो चार दिन वेट कर लीजिए, अगर होता है तो ठीक है, अगर तब भी FIR नहीं होता है तो आप 156 क्लॉज 3 CRPC के अंतर्गत आप वो केस फाइल कर सकते हैं किस अपने ज्यूडिशन के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, MM के पास वो केस जाएगा 156 क्लॉज 3 CRPC, ठीक है। उसमें आपको सब फैक्ट्स बताना है, कंप्लेंट की कॉपी लगानी है, आपने कब कंप्लेंट किया था, क्या चीज़ें हैं और आपका FIR लॉन्च नहीं हुआ है, ये चीज़।
उसमें मजिस्ट्रेट पुलिस पर्सन को पहले ATR मंगवाएगा, और अगर मजिस्ट्रेट को आपका सही लगेगा कि आपका ऑफेंस जो है वो जेन्युइन है, तो मजिस्ट्रेट पुलिस पर्सन को ऑर्डर देते हैं कि वो आपका FIR लॉन्च करें। सो दैट इज़ द थिंग, अगर कभी किसी के साथ ऐसा हुआ हो तो ये प्रोसीजर आप लोग फॉलो कर सकते हैं। ये आपको वैसे नहीं पता चलेगा, एक लॉयर ही आपको बता सकता है, या आपको खुद गूगल बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा तभी आपको पता चल पाएगा। तो अभी आप लोग ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान में से सुन लीजिए और ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट टाइम कभी भी किसी को भी ज़रूरत पड़ सकती है। लॉ एक ऐसा सब्जेक्ट है, या आप कह सकते हैं एक ऐसा ज्ञान है जो हमारी डे टू डे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी डे टू डे लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं पर भी काम आ सकता है, किसी को भी काम आ सकता है। तो ये चीज़ें, और अगर जैसे अभी मिस्टर सतीश पाठक उन्होंने पूछा था डोमेस्टिक वायलेंस के लिए, तो मैं क्योंकि वुमेन्स राइट पे आ रही हूँ तो मैं थोड़ा सा उनको भी जवाब दे देती हूँ। डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस एक्चुअली दिन ब दिन बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, ये बिल्कुल सही बात है, और अभी लॉकडाउन में तो बहुत ही ज़्यादा स्पीडली डोमेस्टिक वायलेंस के केसेज इंक्रीज़ हुए हैं। डोमेस्टिक वायलेंस के केसेज में लेडीज़ को मतलब डोमेस्टिक वायलेंस, या आप डाइवोर्स कह लीजिए, मेंटेनेंस, जो भी चीज़ें हैं उसमें लेडीज़ को थोड़ा सा प्रेफरेंस दिया गया है, उनके लिए थोड़े अलग से स्पेसिफिक लॉज दिए गए हैं। लेडीज़ के पास पावर है कि अगर उनके अगेंस्ट में डोमेस्टिक वायलेंस, कुछ भी, चाहे वो इन लॉज हों या हस्बैंड हो या कोई भी रिलेटिव, अगर उनकी उनको सही से नहीं रख रहा है अपने घर में, उनके ऊपर वायलेंस होता है, तो वो सबसे पहले जो अपने ज्यूरिडिक्शन का ध्यान रखिएगा हमेशा, जब भी कुछ आप लोग फाइल करेंगे तो प्लीज़ अपने ज्यूरिडिक्शन में करवाइएगा, तो जल्दी इन्वेस्टिगेशन होने के चांसेस हैं। अगर आप अपने ज्यूरिडिक्शन से बाहर करवाएंगे तो इन्वेस्टिगेशन होने के चांसेस डिले हैं, तो इसलिए प्लीज़ जब भी आप लोग लेडीज स्पेशली, या कोई भी अगर जो भी है अपना करवाएँ, तो कोई भी ऑफेंस या कोई भी कंप्लेंट रजिस्टर कराएँ, तो प्लीज़ अपने ज्यूरिडिक्शन में कराइएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा, ज़्यादा स्पीडी ट्रायल होगा, स्पीडी इन्वेस्टिगेशन होगा। वुमेंस के पास ये पावर है कि वो जो भी इन्वेस्टिगेशन, वुमेंस के पास पावर है कि जो भी वो कंप्लेंट लॉन्च करेंगी, ठीक है, वो अपने ज्यूरिडिक्शन में वुमेन सेल जो है वहाँ पर कंप्लेंट लॉन्च करेंगी। तो कंप्लेंट लॉन्च करने के बाद बुलाया जाता है उनको, उनसे पूछताछ किया जाता है, जिनके अगेंस्ट में उन्होंने कंप्लेंट किया है उनको भी बुलाया जाता है, दोनों से पूछताछ की जाती है, और कोशिश ये रहती है वुमेन सेल की कि मामला जो है वो सेटल्ड हो जाए। कई सारे केसेस में मामला सेटल्ड हो जाता है, बट बहुत सारे केसेस ऐसे भी होते हैं जिसमें मामला सेटल्ड नहीं होता है उस स्टेज पे, वुमेन सेल के स्टेज पे। इन केस अगर जिसका सेटल हो गया, वेल एंड गुड, वो तो ठीक है, लेकिन जिनका अगर सेटल नहीं होता है तो उनको फिर जो लेडी है उनका कंप्लेंट जो है वो FIR में कन्वर्ट कर दिया जाता है। याद रखिएगा, जब तक दोनों पक्षों की बातचीत चल रही होती है तब तक वो सिर्फ कंप्लेंट रहता है, तब तक वो FIR नहीं होता है, ठीक है। जब वुमेन सेल को ये कंफर्म हो जाता है कि इनके बीच में कोई भी सेटल नहीं, कोई भी सेटलमेंट नहीं होने वाला है, ये अलग ही रहना चाहते हैं, और या तो जेन्युइनली उनको लगता है कि सच में बहुत ज़्यादा वायलेंस होता है लेडीज़ के अगेंस्ट में, तो उस सिचुएशन में फिर FIR लॉन्च हो जाता है। FIR लॉन्च होने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल जो जिनके अगेंस्ट में FIR लॉन्च हुआ है उनको बेल लेना पड़ता है, या तो अगर पुलिस अरेस्ट कर लेती हैं तो रेगुलर बेल, और अगर पुलिस अरेस्ट नहीं करती हैं तो एंटीसिपेटरी बेल, बट उनको बेल का उनको लेना ही पड़ेगा, वरना पुलिस कभी भी अरेस्ट कर सकती है, तो वो चीज़ है। उसके बाद जो भी है जैसा भी चलेगा, पहले क्या था कि नहीं अरेस्ट किया जाएगा, पहले चेक किया जाएगा कि एक्चुअली जो कंप्लेंट्स हैं वो जेन्युइन है कि नहीं है, और अगर जेन्युइन मिलता है तो भी तभी जो है वो हस्बैंड को अरेस्ट किया जाएगा, अदरवाइज नहीं। बट रिसेंटली इसमें अमेंडमेंट कर दिया गया है, और जो पुराना लॉस था जिसमें विदाउट इन्वेस्टिगेशन हस्बैंड को अरेस्ट किया जाता है, वो वापस से प्रोविज़न आ गया। तो अब के केस में जैसे ही FIR होता है वैसे ही पुलिस के पास पावर होती है कि वो हस्बैंड को, या फिर उन लोगों को जिनके अगेंस्ट में FIR लॉन्च है, उनको अरेस्ट कर लें। इसलिए बेल लेना बहुत ज़रूरी है। एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार कुछ ऑफेंस होता है तो पुलिस बोलती है कि आप हमें इतना पैसा दे दो, और जो भी अनलॉफुल डिमांड्स करती हैं उसमें बोलते हैं कि आप हमें इतना दे दीजिए या ये कर दीजिए, हम जो है आपको छुड़वा देंगे।
एफआईआर होने के बाद, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट लॉज होने के बाद, पुलिस के पास पावर ही नहीं है नॉन अवेलेबल ऑफेंसेस में कि वो रिलीज करे। ये चीज़ प्लीज़ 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 ध्यान रखिएगा, क्योंकि मुझे पता है मेरे पास कितने सारे केसेस आते हैं जिसमें मैंने ये देखा है, लोग पुलिस को पैसा, मतलब पुलिस मांगती है और वो दे देते हैं, मतलब 90% केसेस में लोग पैसा पुलिस को दे देते हैं, बट कुछ रिलीफ नहीं मिलता है उनको पुलिस के पास से, बिकॉज पुलिस के पास पावर ही नहीं है। अगर पुलिस के पास पावर ही नहीं रहेगी तो वो कैसे छोड़ेगा? तो वो थोड़ा सा आप लोग प्लीज़ ध्यान दीजिएगा कि पुलिस को पैसा मत दीजिएगा। पुलिस पैसा तो ले लेगी लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि उसके पास पावर नहीं है। तो जब भी आप लोग कुछ भी कर रहे हो, कोई भी ऑफेंस है, कोई भी अगर एफआईआर लॉन्च करवाया है, तो चाहे वो एक्यूज्ड हो या विक्टिम हो, एफआईआर बेल लेना पड़ता है एक्यूज्ड को, और विक्टिम से ये बोला जाता है कि हम मामला सेटल करा देंगे, तो प्लीज़ ऑफेंस है वो बेलेबल है या नॉन बेलेबल है ये चीज़। और ये अगर आपको खुद नहीं पता हो कि ऑफेंस बेलेबल है या नॉन बेलेबल है, तो ये चीज़ आप पुलिस पर्सन से पूछ सकते हैं। ही हैव टू टेल यू दैट द ऑफेंस इज वेदर बेलेबल और नॉट बेलेबल, वो उसकी ड्यूटी है, ही हैव टू टेल यू। तो अगर वो बोले कि बेलेबल है, तब तो पुलिस पर्सन बेल कर सकता है, ठीक है, उसके पास पावर है कि वो जो भी जमानती होगा वो उसको लाएगा, उसको बुलवाएगा, और उसके बाद जो है वो अपने उस पर बेल पे छोड़ देगा। बट इफ़ द ऑफेंस इज नॉन बेलेबल, देन ही हैव नो राइट, द पुलिस पर्सन हैव नो राइट टू रिलीज यू ऑन अ बेल। ये चीज़ प्लीज़ ध्यान रखिएगा, पुलिस कितना ही पैसा मांगेगी, अगर ऑफेंस नॉन बेलेबल है, पुलिस आपको नहीं छोड़ सकती है बेल पे, ये सिर्फ और सिर्फ कोर्ट छोड़ेगी। ये चीज़ प्लीज़ ध्यान रखिएगा, कोर्ट के पास ही पावर है बेल पे रिलीज करने का, पुलिस के पास पावर नहीं है नॉन अवेलेबल ऑफेंस में। मोस्टली क्या होता है, एक मैं आप ये चीज़ 100% नहीं है, बट मोस्टली जो ऑफेंसेस 3 साल से ऊपर के होते हैं ना, मोस्टली बोला है मैंने, 100% नहीं बोल रही हूँ, प्लीज़ आप लोग मेरे वर्ड्स को थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, मोस्टली ऑफेंसेस जो 3 साल से ऊपर के होते हैं वो नॉन अवेलेबल ऑफेंसेस होते हैं, और जो 3 साल से कम के ऑफेंसेस होते हैं वो अवेलेबल ऑफेंसेस होते हैं, ठीक है। तो प्लीज़, लेकिन फिर भी जो भी ऑफेंस है, आप प्लीज़ पुलिस पर्सन से कंफर्म कर लीजिएगा कि वो अवेलेबल है या नॉन अवेलेबल है, और अगर वहाँ से भी आपको कंफर्म नहीं करना है तो आईपीसी में, आईपीसी अगर आप बेयर एक्ट लेंगे, इंडियन पिनल कोड का बेयर एक्ट लेंगे, उसमें पीछे शेड्यूल में सारे ऑफेंसेस जितने भी सेक्शन 1 टू 5, सेक्शन 1 से लेकर जो 511 सेक्शंस हैं आईपीसी में, उसमें प्रॉपर मेंशन है, एक चार्ट दिया हुआ है पूरा हर सेक्शन का, कि कौन सा सेक्शन अवेलेबल है, कौन सा सेक्शन नॉन अवेलेबल है, कौन सा कॉग्निजेबल है, कौन सा नॉन कॉग्निजेबल है, कौन सा कंपाउंडेबल है, कौन सा नॉन कंपाउंडेबल है, वो प्रॉपर एक चार्ट है, तो आप वहाँ से ईजिली देख सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, पुलिस पर्सन को कभी प्लीज़ उनको ब्राइब मत दीजिएगा, वो कुछ नहीं कर सकते हैं। तो आप लोग थोड़ा अपना पैसा है अपने पास बचा के रखिएगा, और उसको प्रॉपर एक लीगल प्रोसीजर में या जो भी है उसके अकॉर्डिंगली कीजिएगा, क्योंकि पुलिस पर्सन को आप पैसा भी दे देंगे तो भी आपका काम नहीं हो सकता, उनके पास पावर ही नहीं है, वो क्या करेंगे? अवेलेबल ऑफेंस में वो छोड़ सकते हैं, बट नॉन अवेलेबल में ही कांट। फाइन, अब अगर हम बात करें स्पेशली वुमेंस राइट की, अगर हम बात करते हैं तो वुमेंस को स्पेसिफिकली कुछ राइट्स दिए गए हैं हमारे इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ स्पेसिफिक राइट्स हैं सिर्फ और सिर्फ वुमेंस के लिए। जैसे अगर मैं आपसे बात करूँ तो वुमेंस कैन फाइल एनी कंप्लेंट, लाइक डोमेस्टिक वायलेंस या मेंटेनेंस या डिवोर्स, जो भी है, उनके पास सिर्फ एक ज्यूरिडिक्शन नहीं है फाइल करने का, उनके पास 3 ज्यूरिडिक्शन होते हैं फाइल करने का। नॉर्मली क्या होता है, जब भी कोई ऑफेंस होता है ना, या जब भी कोई कंप्लेंट अगर हम फाइल करते हैं, तो जो ज्यूरिडिक्शन होता है वो इस बेसिस पे डिसाइड होता है कि एक तो ऑफेंस कहाँ पे कमिट हुआ है, दूसरा कि जो अपोजिट पार्टी है जिनके अगेंस्ट में एफआईआर होने वाला है वो कहाँ डिसाइड कर रहे हैं। ये 2 बेसिक जगह के अकॉर्डिंगली, ज्यूरिडिक्शन के अकॉर्डिंगली जो है वो पुलिस स्टेशन और कोर्ट डिसाइड करते हैं, ठीक है। बट वुमेन के पास पावर है कि वो जहाँ रह रही हैं वहाँ पर भी वो फाइल कर सकती हैं, जहाँ उनकी शादी हुई है वहाँ पर भी वो केस फाइल कर सकती हैं, जहाँ वो शादी से पहले रह रही थी वो वहाँ पर भी फाइल कर सकती हैं। तो उनके पास ये 3 जगहें होती हैं, वो तीनों में से उनके पास चॉइस है, उनको जहाँ कन्वीनियंट होता है वो वहाँ पर अपना केस फाइल कर सकती हैं। बट
इरिस्पेक्टिव ऑफ दैट, मैन के पास ये पावर नहीं है. हस्बैंड कैन नॉट फाइल एनी ऑफ द ज्यूरिडिक्शन एक्सेप्ट वेदर द वाइफ रिसाइड्स एंड द ऑफेंस अकर्ड, मीन्स एंड द शादी जहाँ हुई हो, मैरिज टू प्लेस, वहाँ बस दो ही जगह वो कर सकते हैं. वो जहाँ हस्बैंड जहाँ खुद रह रहा हो वहाँ पर वो नहीं कर सकते, उनके पास वो पावर नहीं है. जो कि वुमेन के पास पावर है, वुमेन को स्पेशल पावर दिया गया है, तो वो कर सकती हैं. वो रिसेंटली जहाँ रह रही हो वहाँ पर भी कर सकती हैं, जहाँ शादी हुई हो वहाँ पर भी कर सकती हैं, जहाँ उनका मैट्रिमोनियल होम हो वो वहाँ पर भी कर सकती हैं, या फिर वो जहाँ पहले रह रही हो वो वहाँ पर भी कर सकती हैं. तो ये तीन चार जगह हैं जहाँ वुमेन बहुत ईजिली कर सकती हैं और इंटरटेन होता है उनका मैटर. दूसरा जो है राइट वुमेन्स के पास, कि वुमेन्स को आफ्टर सनसेट एंड बिफोर सनराइज कोई अरेस्ट नहीं कर सकता है, अनलेस एंड अंटिल अगर उनके पास रिटन परमिशन ना हो मजिस्ट्रेट का. कोई भी ऑफेंस होता है, चाहे वो कितना भी हीनियस ऑफेंस हो, वुमेन्स को सनसेट, सूर्य अस्त के बाद और सूर्य उदय से पहले आप कोई भी पुलिस पर्सन अरेस्ट नहीं कर सकता है. अगर ऑफेंस बहुत ज़्यादा गंभीर है, बहुत ज़्यादा हीनियस है, तो पुलिस पर्सन को पहले एक रिटन परमिशन लाना पड़ेगा कोर्ट से, मजिस्ट्रेट से, और उसके बाद ही वो उनको अरेस्ट कर सकते हैं आफ्टर सनसेट, मतलब सूर्यास्त के बाद या सूर्योदय से पहले. वो उनके पास अगर रिटन ऑर्डर है मजिस्ट्रेट का तभी वो अरेस्ट कर सकते हैं, अगर उनके पास नहीं है तो वो अरेस्ट नहीं कर सकते, चाहे कुछ भी कितना भी हीनियस क्राइम हो. दूसरी चीज़ ये है कि अ लेडी ऑफिसर, ओनली अ लेडी ऑफिसर कैन अरेस्ट अ वुमेन. एक लेडी ऑफिसर ही अरेस्ट कर सकती है वुमेन को. इन केस अगर लेडी ऑफिसर अवेलेबल नहीं है, तो अगर किसी जेंट्स ऑफिसर को अरेस्ट करना है वुमेन्स को, तो उसके लिए भी उनको एक रिटन परमिशन लाना पड़ेगा मजिस्ट्रेट से. अगर रिटन परमिशन नहीं है मजिस्ट्रेट का, तो जेंट्स जो है वो वुमेन को नहीं अरेस्ट कर सकते हैं, एक लेडी ऑफिसर ही अरेस्ट करेंगी. थर्ड थिंग इज दैट इन द केस ऑफ सेक्शुअल ऑफेंसेस, इसमें हमेशा प्रेफरेंस दिया जाता है कि कोई लेडी मेडिकल एग्जामिनर ही एग्जामिन करें. हमेशा ये प्रेफरेंस होता है, अगर लेडी मेडिकल एग्जामिनर नहीं है तो ही जेंट्स मेडिकल एग्जामिनर को करना पड़ता है. अदरवाइज हमेशा प्रेफरेंस दिया जाता है, या हमेशा ये कहा जाता है कि उसी जगह ले जाए जहाँ मेडिकल लेडीज मेडिकल एग्जामिनर हो और वही जो है वो एग्जामिन करें. और अगर राइट्स की बात करें तो वुमेन्स इक्वल पे एंड इक्वल वेजेस वाला जो है, कि वुमेन्स के पास राइट है कि जो भी वो अगर जेंट्स के अकॉर्डिंगली जो काम जेंट्स कर रहे हैं, अगर वही काम वो कर रही हैं, तो उनको भी बराबर सैलरी मिलनी चाहिए जितना कि जेंट्स को मिलता है. पुरुषों के मानव अधिकारों पर रोशनी डालने की कृपा करें. जी हितेश जी, जरूर अभी डालती हूँ मैं. पुरुषों का भी मानव अधिकार है, मैं उन पर भी बताऊँगी अभी. देखिए, अभी मैंने जब डोमेस्टिक वायलेंस की बात की है, या अगर हम मेंटेनेंस की बात करें, तो ऐसा नहीं है कि हमेशा वाइफ ही डोमेस्टिक वायलेंस की शिकार होती हैं, या फिर उनको ही मेंटेनेंस चाहिए होता है. कई बार ऐसा भी सिचुएशन आ जाता है कि जो हस्बैंड होते हैं, जो पुरुष होते हैं, वो बेचारे टॉर्चर किए जाते हैं. और कई बार ऐसा भी होता है कि वाइफ से उनको मेंटेनेंस चाहिए होता है. तो अगर हम मेंटेनेंस की बात करें, तो 156 क्लॉज 3 जो हमारा सीआरपीसी में प्रोविज़न है, उसमें अगर हम देखेंगे तो जो भी मेंटेनेंस का सीन है, जैसे वो वाइफ के लिए है, वैसे ही सेम हस्बैंड के लिए भी एप्लीकेबल होगा. अगर वाइफ मेंटेनेंस का डिमांड कर सकती है हस्बैंड से, अगर हस्बैंड अर्निंग करता है तो, वेल बींग है तो. और वैसे इन अगर हम अब दूसरी सिचुएशन की बात करें, तो अगर सपोज हस्बैंड इज़ नॉट एबल टू वर्क एंड नॉट एबल टू अर्न समथिंग, देन ही ऑल्सो मे फाइल मेंटेनेंस सूट अगेंस्ट हिज वाइफ. सपोज अगर कोई किसी के हस्बैंड फिजिकली डिसेबल हैं, इस हद तक फिजिकल डिसेबल हैं कि वो कोई काम नहीं कर सकते हैं, बट इन अदर कंटेस्ट वाइफ जो है वो बहुत अच्छा काम कर, मतलब बहुत अच्छा अर्न कर रही हैं, तो और बट हस्बैंड को इतना अच्छे से नहीं वो सपोर्ट कर रहे हैं, इतना उनको नहीं उनका खर्चा दे रही हैं, तो इस सिचुएशन में जो है वो हस्बैंड जो केस फाइल कर सकते हैं, वो मेंटेनेंस की डिमांड कर सकते हैं, मेंटेनेंस सूट फाइल कर सकते हैं कोर्ट से. तो वो चीज़ सेम है,
डोमेस्टिक वायलेंस में भी अगर ऐसा कुछ होता है कि हस्बैंड जो है वो सफ़र है, अगर वाइफ या कोई भी रिलेटिव जो है वो हस्बैंड को मेंटल टॉर्चर कर रहे हैं, तो हस्बैंड जो है वो कोर्ट में जाके कंप्लेन कर सकते हैं या पुलिस स्टेशन में वो भी कंप्लेन कर सकते हैं। बट जो मैंने आपको बोला कि जुडिक्शन का जो सीन रहेगा वो हस्बैंड का है, तो उनके पास वो तीन प्रेफरेंस नहीं है, वो दो ही जगह कर सकते हैं कंप्लेंट, या तो जहाँ पर शादी हुई हो या वो जहाँ पर उनकी वाइफ रह रही हो। वो जहाँ रह रहे हैं वहाँ पर वो कंप्लेंट नहीं कर सकते हैं। सपोज़ अगर हस्बैंड दिल्ली में रह रहे हैं और वाइफ रह रही है यूपी में, और शादी हुई है महाराष्ट्र में फॉर एग्ज़ाम्पल, तो हस्बैंड सिर्फ महाराष्ट्र और यूपी में ही कर सकते हैं। बट अगर वाइफ उनके साथ दिल्ली में रह रही हैं तो वो दिल्ली में भी कर सकते हैं, बट उसके लिए उनको प्रूफ करना पड़ेगा कि वाइफ उनके साथ दिल्ली में रह रही है, या वो महाराष्ट्र में कर सकते हैं बिकॉज महाराष्ट्र में शादी हुई है, तो इस चीज़ के लिए है। बट वाइफ जो है वो कहीं भी कर सकती है, वो दिल्ली में भी कर सकती हैं क्योंकि उनके हस्बैंड रह रहे हैं, वो महाराष्ट्र में कर सकते हैं बिकॉज वहाँ उनकी शादी हुई है, और वो यूपी में भी कर सकते हैं बिकॉज वहाँ वो खुद रह रही हैं। तो ये थोड़े से जो है लॉ, वुमेंस को थोड़ा प्रेफरेंस दिया गया है, इसमें जो लॉ है वो तो लॉ फॉलो करना ही पड़ेगा। बट ऐसा नहीं है कि अगर किसी हस्बैंड के साथ या किसी पुरुष के साथ कुछ अत्याचार होता है तो उनके लिए कोई रेमेडी नहीं है, उनके लिए भी रेमेडी है, वो भी आगे जाके इंसाफ के लिए कोर्ट में गुहार लगा सकते हैं। हम अब बात करते हैं अरेस्टेड पर्सन की। जब कोई भी पर्सन अरेस्ट करते हैं किसी भी पर्सन को अरेस्ट करते हैं, तो कुछ राइट्स होते हैं उनके। अरेस्टेड पर्सन के राइट्स की अगर हम बात करें, तो जब उन्हें अरेस्ट किया जाता है, किसी भी पर्सन को जब पुलिस जाती है अरेस्ट करने के लिए, तो ये पुलिस की ड्यूटी है कि उन्हें सबसे पहले ये बताएं कि वो उन्हें अरेस्ट क्यों कर रहे हैं, उनको एक्सप्लेनेशन देना है, रीज़न देना है कि उनको अरेस्ट क्यों किया जा रहा है। ये नहीं कि चुपचाप गए और अरेस्ट कर लिया, जो अरेस्ट हुआ है वो पूछ रहा है कि बताओ मैंने क्या किया, मेरा ऑफेंस क्या है, बट पुलिस नहीं बता रही है, ये ऐसा नहीं है, उनको बताना है, इट्स अ ड्यूटी। दूसरा ये है कि जो ऑफेंस है वो कॉग्निजेबल है या नॉन कॉग्निजेबल, बेलेबल है या नॉन बेलेबल, ये चीज़ पुलिस पर्सन की ड्यूटी है बताना। एक्यूज अगर पूछ रहा है कि आप मुझे बताइए कि जो मेरा ऑफेंस है वो बेलेबल है या नॉन बेलेबल है, अगर कॉग्निजेबल है या नॉन कॉग्निजेबल है, तो पुलिस पर्सन को ये बताना होगा। प्रेजेंट ज़्यादा हो रहा है आजकल मैडम जी। जी बिल्कुल चंद्र कुमार मिश्रा जी, आप सही कह रहे हैं, पुरुष उत्पीड़न तो हो रहा है, लेकिन देखिए अब महिलाओं को कुछ स्पेसिफिक राइट्स दिए गए हैं, जिन जो लीगल लॉज को हम डिसओबे नहीं कर सकते हैं, वी हैव टू फॉलो इट। और अगर पुरुष के साथ कुछ ऐसा होता है तो उनके लिए भी रेमेडी है, मैंने अभी बताया है, आपने सुना ही होगा, वो उस अकॉर्डिंगली उस प्रोसीजर को फॉलो करके रिलीफ ले सकते हैं। और आज के टाइम में चाहे पुरुष हो या महिला हो, उत्पीड़न देखिए दोनों के साथ होता है, लेकिन कितना फेक होता है और कितना जेन्युइन होता है, ये जब रिजल्ट आता है, जब जजमेंट आता है, उससे पता चल ही जाता है। तो इसीलिए दोनों में ही है जेन्युइन, दोनों में ही फेक है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि लेडीज़ें जो उनको मिला हुआ है राइट्स, उनका वो मिसयूज़ नहीं कर रही हैं, लेडीज़ बहुत मिसयूज़ करती हैं, उनको इतने लॉज मिल गए हैं, कानून ने उनको इतने अधिकार दे दिए गए हैं, जिसका वो बहुत मिसयूज़ करती हैं। मैं इस बात से सहमत हूँ, मैं मानती हूँ इस बात को, बट फिर भी जो लॉ है वी हैव टू फॉलो इट। सो हम अरेस्टेड पर्सन की बात कर रहे थे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल उनको एक्सप्लेन रीज़न बताना होगा कि क्यों अरेस्ट कर रहे हैं। सेकेंडली उनको बताना होगा पुलिस पर्सन को कि वेदर द ऑफेंस इज अवेलेबल और नॉन अवेलेबल, एंड कॉग्निजेबल एंड नॉन कॉग्निजेबल। थर्ड थिंग इज दैट ही हैव टू इन्फॉर्म accused family person or pull friends that the accused is in custody for this and this offense. A police person ki duty hai ki wo within 12 hours he has to inform his family, 12 hours yaad rakhiyega. Aur second thing is that ki jab bhi police kisi ko arrest karti hai, movies wagera mein aap logon ne dekha hoga ki jo high profile logon ko agar jab police arrest karti hai to seedha bolte hain ki हम आपको भी कुछ बताएंगे नहीं, पहले मेरे लॉयर्स को बुलाओ। तो दैट इज़ द ट्रू फैक्ट। ये इट्स अ प्रोविजन इन सीआरपीसी कि अगर कोई पुलिस पर्सन किसी एक्यूज्ड को अरेस्ट कर रहे हैं, तो जो भी एक्यूज्ड है वो ये बोल सकता है कि पहले आप मेरे लॉयर को बुलाइए, एंड देन विल आंसर यू। मेरा लॉयर जो है वो आपको, ही विल आंसर यू ऑन माई बिहाफ और आई विल आंसर यू, बट फर्स्ट यू इन्फॉर्म टू हिम। तो उनको बुलाइए, उनको इन्फॉर्म कीजिए, वो आएंगे, उसके बाद जो है एक्यूज
कुछ बोल सकता है, उससे पहले वो चुप रह सकता है, वो कुछ नहीं बोलेगा। ये एक्यूज का राइट है, पुलिस इसको डिनाई नहीं कर सकती है। आगे हम बात करें तो ये तो खैर सबको पता है कि विद इन 24 आवर जो है वो मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करना पड़ता है। विद इन 24 अगर इनकेस छुट्टी भी है तो उनके घर पे जाके, मजिस्ट्रेट के घर पे जाके उनको प्रोड्यूस करना होता है, या फिर नेक्स्ट वर्किंग डे में जो भी होता है उनको प्रोड्यूस करना होता है। बट विद इन 24 आवर्स उनको प्रोड्यूस करना ही होता है एक्यूज्ड को, दैट इज़ अ मैंडेटरी प्रोविज़न। इन केस अगर विद इन 24 आवर्स मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस नहीं किया जाता है किसी को, तो उस सिचुएशन में इसके अगेंस्ट में जो SP या DSP DCP जो बोल दीजिए, या कमिश्नर, जिनको भी कंप्लेंट कर सकते हैं कि हमारे आदमी को इतने बजे अरेस्ट किया गया था इस दिन को, बट अभी तक उसको कोर्ट में प्रोड्यूस नहीं किया गया। भले ही कोर्ट में पेशी होने के बाद पुलिस उनको PC ले ले, मतलब पुलिस कस्टडी में ले ले, या जुडिशियल कस्टडी में उनको कोर्ट भेजे, दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग, बट 24 आवर्स में वो उनको प्रोड्यूस करना ही है। एक जो मेन जो इसमें प्रॉब्लम होती है कि पुलिस जब किसी को अरेस्ट करती है तो उस पर बल प्रयोग करती है, तो उसे उसको मारती है, उसको पीटती है, उसको टॉर्चर करती है, दैट इज़ टोटली अनलॉफुल। पुलिस के पास तब तक पुलिस किसी को अपना बल प्रयोग नहीं कर सकती है, डंडे से नहीं मार सकती है, या उसको टॉर्चर नहीं कर सकती है, जब तक वो उसको कॉपरेट कर रहा है, जब तक कोई भी एक्यूज जो है पुलिस पर्सन कॉपरेट कर रहा है। अगर कोई पुलिस कोई भी एक्यूज कॉपरेशन से मना कर दे तभी जो है पुलिस किसी को टॉर्चर कर सकती है एक्यूज्ड को। अदरवाइज अगर एक्यूज बोल रहा है कि ठीक है मैं आपको कॉपरेट करूँगा, आप वॉट एवर यू विल आस्क मी आई विल आंसर यू, अगर ऐसा कुछ सीन है, अगर वो फुल कॉपरेट करने के लिए रेडी है, तो पुलिस कैन नॉट यूज़ फोर्स अपॉन हिम, पुलिस अपना फोर्स यूज़ नहीं कर सकती है उनके ऊपर। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, और अगर कॉपरेशन के बाद भी पुलिस करती है यूज़ करती है फोर्स, तो उस सिचुएशन में जो है वो कंप्लेंट आप कर सकते हैं DCP SP को। एक ये भी होता है कई बार कि पुलिस पर्सन्स अरेस्ट कर लेते हैं, बट जैसे मैंने आपको बताया अभी, अर्जन अगर किसी निर्दोष व्यक्ति पर केस कर दे और पुलिस व्यक्ति को गिरफ्तार कर ले तो क्या उपाय है। देखिए ये जो आपने मुझसे पूछा है SC ST Act वाला, इसमें अभी का जो अमेंडमेंट आया है रिसेंट लास्ट ईयर का, उसके अकॉर्डिंगली तो देखिए बेल तो खैर पॉसिबल ही नहीं है, बेल तो नहीं मिलेगा, बट हाँ जो ट्रायल है उसमें आप एविडेंसेस वगैरह दीजिए, ठीक है, और बेल के लिए फिर भी हाई सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से एक एप्लीकेशन तो मूव कर ही सकते हैं। अगर एविडेंस हैं प्रॉपर आपके पास, सफिशेंट एविडेंस हैं, तो वो आप ट्रायल में प्रोड्यूस कीजिए बिफोर द मजिस्ट्रेट, तो उसके बाद जो है वो आराम से छूट जाएंगे इसमें। हालांकि जो सेंटेंसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, तो इसीलिए वो है थोड़ा मुश्किल है उनको, बिकॉज बेल मिलना, और वैसे भी SC ST Act है जिसको बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली रिप्रेजेंट किया गया है, स्ट्रांगली ड्राफ्ट किया गया है बाय द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, सो उसमें बेल तो खैर मना ही किया गया है। बट ये होता है कि किसी भी ऑफेंस का जितना भी सेंटेंस होता है, उस टोटल सेंटेंस का अगर 50% मोर देन 50% अगर कोई एक्यूज्ड जेल में रह चुका है, तो उसके बाद उनको बेल मिलने में आसानी होती है, तो वो चीज़ है। बाकी इसमें आप यही है कि ट्रायल में ही अपने सारे जो एविडेंसेस हैं वो आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, स्पीडी ट्रायल के लिए आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कोर्ट में, इतना ही हो सकता है। इससे ज़्यादा SC ST Act में उससे ज़्यादा आपको कोई ऐसा प्रावधान नहीं है। आप एविडेंसेस करेंगे तो मे बी मजिस्ट्रेट जो है वो स्पीडी ट्रायल करके जल्दी ही जजमेंट डिक्लेयर कर दे कि दैट द पर्सन इज गिल्टी और नॉट, तो ये हो सकता है। इसमें और ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बट अभी मैं जो आपको बता रही थी कुछ, मैं आपको चाह रही हूँ कुछ रेट्स के बारे में आपको बता दूँ कि अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो वायलेट हो रहे हैं, तो उस केस में, उस सिचुएशन में जो है वो हमारे पास कुछ रेट्स दिए गए हैं, उस रेट्स को जो है वो हम उस रेट्स के बेसिस में जो है हम केस फाइल कर सकते हैं बिफोर सुप्रीम कोर्ट। मिश्रा जी SC ST Act सभी दायरे हुए हैं, बिल्कुल ब्रह्मास्त्र है। डॉक्टर अभिषेक पांडे जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, SC ST Act बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रिक्ट बनाया गया है, बट अब जो है वी हैव टू फॉलो इट।
हाँ, तो जो रिट्स हैं, हमारे 5 रिट्स दिए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, दैट इज हैबियस कॉर्पस, मैंडमेंस रिट, सर्टिरियो, क्यू वारंटो एंड प्रोहिबिशन। तो इसमें जो मेन होता है कि क्या होता है, कभी किसी को अगर रॉन्गफुल कन्फाइंड कर दिया जाता है ना, या जैसे बहुत सारे चीज़ों में देखा जाता है, या तो पुलिस पर्सन भी क्या करते हैं, अगर किसी को अरेस्ट कर लेते हैं तो उसको 1 या 2 दिन तक, अगर किसी से कुछ पर्सनल प्रॉब्लम होती है तो उसमें ना 1 से 2 दिन तक उनको प्रोड्यूस ही नहीं करते, और उनको ऐसा भी शो करते हैं कि नहीं, हमने तो अरेस्ट ही नहीं किया है। तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि एक रिट फाइल करना होता है। रिट हमेशा या तो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, इन्हीं 2 जगह फाइल हो सकता है। लोअर कोर्ट में रिट फाइल होने का कोई प्रोविज़न नहीं है। आर्टिकल 226 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हम हाई कोर्ट में अप्रोच कर सकते हैं, एंड आर्टिकल 32 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हम सुप्रीम कोर्ट में रिट फाइल कर सकते हैं। तो रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस हम फाइल करके ये बोल सकते हैं कि दैट पर्सन इज इन कस्टडी ऑफ दैट पुलिस ऑफिसर, और आप उनको कोर्ट में प्रोड्यूस करवाइए। तो उस सिचुएशन में जो हाई कोर्ट हैं वो उस पर्टिकुलर पुलिस पर्सन को डायरेक्शन देते हैं कि आप इनको प्रोड्यूस कीजिए, बिकॉज हमारे पास ये एलिगेशन आया हुआ है आपके अगेंस्ट में कि आपने उनको रखा है, तो इट्स ड्यूटी, इट्स योर ड्यूटी टू प्रोड्यूस हिम। तो ये सिचुएशन होती है, या फिर कई बार ये भी देखा जाता है कि नॉर्मली ऐसा मैंने लव मैरिज वगैरह में देखा है, जितने केसेस आए उसमें, कि अगर लव मैरिज हो जाता है तो जो लड़की होती है उसको उसके घर वाले शादी के बाद अपने घर पे बुला लेते हैं, और उसको कहीं ऐसी जगह छुपा देते हैं जहाँ का एड्रेस किसी को देते नहीं है। हालांकि शादी तो ऑफिशियली हो चुकी है, एक प्रॉपर एज जो भी डिक्लेयर है बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस अकॉर्डिंगली हुई है, बट जो फैमिली है वो जो भी है अपना रेपुटेशन की वजह से जो भी है, तो लड़की को छुपा लेते हैं। उस सिचुएशन में भी हैबियस कॉर्पस फाइल किया जा सकता है कोर्ट में, और फैमिली को कोर्ट डायरेक्शन देती है कि आप प्लीज़ प्रोड्यूस कीजिए लड़की को। उसके बाद लड़की जो बोलेगी दैट अगर उनको रहना है और नहीं रहना है, जो भी होगा वो चीज़ें, बट आप प्लीज़ उसको पहले प्रोड्यूस कीजिए कि देखिए तो सही कि वो क्या चाह रही है, वो अपनी मर्जी से आपके साथ है भी कि नहीं है, बिकॉज शी इज़ मेजर नाउ, शी इज़ अबव 18 ईयर्स, तो उसका कंसेंट बहुत मैंडेटरी है। तो ये चीज़ है, और इसके अलावा कुछ भी अगर आप लोगों को पूछना है तो प्लीज़ लेट मी नो, मैं आंसर दूंगी आपको। कुछ और अगर आप लोगों को पूछना है तो प्लीज़ बताइए मुझे, कोई क्वेश्चन कुछ, या किसी में अगर आप लोग डीप नॉलेज चाह रहे हैं, या किसी को अगर मैं एलोब्रेट अगर आप चाहते हैं कि मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँ, तो आप मुझे बताइए कौन से टॉपिक को आप चाहते हैं, मैं उसको थोड़ा और एक्सप्लेन करके बता दूँगी। एनी क्वेश्चन? किसी का कोई सवाल? एक्चुअली टाइम की कमी थी तो मैं इतना ही आप लोगों को बता पाई हूँ, बिकॉज 1 घंटा लॉ को एक्सप्लेन करने के लिए 1 घंटा इज़ नथिंग। बहुत सारी चीज़ें होती हैं बताने के लिए, उसके लिए तो पूरा दिन कब पड़ जाए। लोग ऐसे ही नहीं 5-5 साल तक पढ़ाई करते हैं, या 3-3 साल का पूरा लॉ डिग्री लेते हैं। इट्स वेरी वास्ट टॉपिक, इट कैन नॉट कवर्ड इन 1 आवर, 1 डे, 1 वीक, 1 मंथ। तो अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे ड्यूरिंग दिस वेबिनार या आफ्टर दिस वेबिनार, आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। यदि ग्राम प्रधान के द्वारा ग्राम का विकास 0 हो तो ग्राम प्रधान के विरुद्ध क्या किया जा सकता है? डॉक्टर अभिषेक पांडे जी, बहुत अच्छा सवाल पूछा है आपने। ये जो आपने क्वेश्चन पूछा है, ये बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है गांव में। इसमें क्या हो सकता है कि आप लोग जो भी गांव के लोग हैं वो हाई कोर्ट में जो भी आप लोगों का जुडिशन पड़ेगा, जो भी स्टेट है उसके जो हाई कोर्ट हैं उसमें एक PIL फाइल कीजिए, दैट इज पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। पुलिस बिफोर अरेस्टिंग अ पर्सन, या ऑफ कोर्स इट्स रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस रिटन अरेस्ट वारंट बाय द पुलिस पर्सन बिफोर अरेस्टिंग अ पर्सन, बट ओनली इन द केस ऑफ नॉन हीनियस क्राइम। बट इन द केस ऑफ हीनियस क्राइम
देर इज़ नो रिक्वायरमेंट ऑफ अ अरेस्ट वारंट. अगर कोई हीनियस क्राइम है तो अरेस्ट वारंट की रिक्वायरमेंट नहीं है मिस्टर उमाशंकर सिंह जी. सिर्फ नॉन हीनियस क्राइम जो होता है उसमें अरेस्ट वारंट होता है. अगर कोई बहुत हीनियस क्राइम है, कोई मर्डर हो गया है, तो उसमें बिना अरेस्ट वारंट के भी जो है पुलिस पर्सन वो अरेस्ट कर सकती है. बिकॉज अरेस्ट वारंट लेने जाएगी तो कहीं उस टाइम में एविडेंसेज ना डिस्ट्रॉय कर दिया जाए. हाँ, तो डॉक्टर अभिषेक पांडे जी, मैं आपके क्वेश्चन पे आती हूँ. इसमें आप लोग PIL फाइल कीजिए, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन. PIL में बताइए कि सिचुएशन क्या है गांव की, और ग्राम प्रधान ने क्या किया है इतने सालों में, जब से वो ग्राम प्रधान बने हैं तब से उन्होंने क्या किया है. कोर्ट उनसे एक रिप्लाई मांगेगा कि आप बताइए, सपोज़ अगर वो ग्राम प्रधान 5 साल से हैं, 2 साल से हैं, तो कोर्ट उनसे पूछेगा कि आप बताइए कि आपने इन 2 सालों में या 5 सालों में, जब से आप ग्राम प्रधान हैं इस गांव के, तब से आपने क्या क्या इस यहां पर डेवलपमेंट किया है. दूसरी चीज़, आप जब PIL फाइल करें तो उससे पहले एक आप RTI ज़रूर फाइल करें, राइट टू इंफॉर्मेशन. उसमें आप ये प्लीज़ ज़रूर RTI में मांगिएगा कि कितना फंड आपके गांव के लिए अलोकेट किया गया है अभी तक. उससे आपको काफ़ी हद तक आइडिया हो जाएगा कितना फंड अलोकेट किया गया है, तो कितना सुधार हो सकता था आपके गांव में, बट जो कि नहीं हुआ है. और वो एज अ एविडेंस आपको बहुत काम करेगा जब आप कोर्ट में PIL फाइल करेंगे. कोर्ट ग्राम प्रधान जी को समन भेजेगी, ग्राम प्रधान जी को रिप्लाई फाइल करना पड़ेगा. अगर वो नहीं आएंगे तो समन भेजना पड़ेगा, अदरवाइज आप पार्टी बनाएंगे तो उनको वैसे भी आना पड़ेगा, नोटिस इशू करेंगे तो वो रिप्लाई फाइल करेंगे. रिप्लाई में वो बताएंगे कि उन्होंने क्या किया है या क्या नहीं किया है, जो भी है. उसके बाद कोर्ट के हिसाब से उनको जो ठीक लगेगा वो बताएंगे, तो उससे बहुत क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा. अगर ग्राम प्रधान जी कुछ नहीं कर रहे हैं तो रिप्लाई में ऑब्वियसली कुछ लिख के नहीं देंगे, बिकॉज जो भी वो लिख के देंगे उसका एविडेंस होना बहुत ज़रूरी है. अगर उन्होंने बोला है कि, अगर वो बोलते हैं कि मैंने गांव में इतने स्कूल बनवाए हैं या इतने शौचालय बनाए हैं या इतने मैंने हॉस्पिटल बनाए हैं या कुछ भी, तो उसका उनको प्रूफ देना पड़ेगा. तो ये चीज़ बिना, अगर वो कुछ नहीं किए हैं तो ऑब्वियसली प्रूफ उनके पास नहीं होगा. और आपके पास एक RTI होगा कि कितना फ़ंड अलोकेट किया गया है और वो फ़ंड कहाँ है, उसका हिसाब भी कोर्ट उनसे लेगी. तो आप ये कर सकते हैं, PIL फाइल कर सकते हैं उनके अगेंस्ट में, ग्राम प्रधान के अगेंस्ट में. और कोई क्वेश्चन, एनीथिंग एल्स? Fine, let's close this webinar for today only. And now I want to say thanks to Mr. Professor Charles Walter, CWSIR pattern, and thank you, Mr. Abhishek Pandey ji, President of CWSIR. And thanks to Vice President Mrs. Malika Grewal. And actually, there is a long list which I have. So it's a very difficult to tell thanks to each and every person individually. So thank you, Dr. Smita Tiwari, founder of CWSIR. And thanks to all other office bearers, members, supporters of CWSIR, and the viewers who listened to me very carefully. Thanks to all. Thank you very much. If you have any query after this webinar, you may comment in my on my page or this page. I'll definitely answer you. Thank you. Thank you so much. Thanks to all.